गाइस, मैं हूं सूरज और मैं हूं अभी घर के मैं अभी अपने घर के बाहर हूं और अभी सुबह के 11:30 बज रहे हैं और देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे कितना पानी गिरा है और पूरा खेत वेत सभी हल्का फुल्का पानी से भर गया है। तो आपको दिखाते हैं कि क्या हुआ है यहाँ पे। तो गाइस, आप लोग देख सकते हैं वहाँ खेत में भी पानी भरा हुआ है वहाँ पे। और ये पेड़ है हमारा आम का, इसमें आम भी लगा हुआ है, देख सकते हैं आप लोग आम। और देखिए आम झूल रहा है। आज हवा भी बड़ी तेज़ चल रहा था तो यहाँ पे बहुत सारे आम गिर भी गए थे। तो गाइस, अभी थोड़ा थोड़ा धूप निकल रहा है तो चलिए आपको दिखाते हैं धूप भी। देख सकते हैं आप लोग ऊपर, वहाँ पे थोड़ा थोड़ा धूप अब निकल रहा है, बादल हट रहा है। मतलब पानी गिरने के टाइम का मौसम जो होता है ना, वो बहुत मस्त होता है। देख सकते हैं आप, पेड़ से पानी की बूंदें झड़ रही हैं। चलिए आपको आगे भी चल के दिखाते हैं यहाँ पे। इधर ये आम का पेड़ है इतना बड़ा, और ये हनुमान मंदिर है वहाँ पे। और ये भुट्टे का खेत, जिसमें अभी भुट्टा हो गया है, ये देख सकते हैं आप लोग नीचे। ये देखिए इसमें भुट्टा लग गया है। देख सकते हैं आप लोग। तो चलिए अभी वापस चलते हैं अपने घर के पास। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग पे। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें हमारे वीडियो को।